ये है स्पेशल मुंबई वड़ा पाव जो कि मिला है तड़के के साथ। हेलो। Hi. Oh, she is like deep into the tea. Yeah, it's really good. तूने मक्खन नहीं लगाया यार। मैं पेट कम करने की कोशिश कर रहा हूँ तो मक्खन नहीं लगा अभी। It means forever, ever, or to never mind. व्हाट्सअप माय पीपल, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट हिमांशु। तो आज है काफ़ी अच्छा दिन यहाँ पे, सैटरडे है, सुहाना दिन है वैसे तो, बट जैसे कि अनएक्सपेक्टेडली यहाँ पे रेन हो रही है, अभी हल्की हल्की है, बट सैटरडे है तो सोचा कुछ करते हैं, अलग कुछ स्पेशल करते हैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ, कहाँ पे जा रहा हूँ ये बताएंगे आपको। आज का स्पेशल ब्लॉग है ये, नॉर्मली मैं ऐसे ब्लॉग नहीं बनाया अभी तक, बट बनाएंगे। और मेरे साथ में कौन है ये लीजिए। हाय गाइस, आई एम साहिल। तो ये है हमारा फ्रेंड, अभी न्यू ही डबलिन में आया है। कब आया था? मैं अभी सितंबर में आया था, मास्टर्स कर रहा हूँ अभी बिजनेस एनालिटिक्स में, डबलिन बिजनेस स्कूल से। तो साहिल को हम आज एक नई जगह लेके जा रहे हैं जो अभी तक इसने। दिस इज माय फर्स्ट टाइम एक्चुअली, हिमांशु मेरे को ले जा रहा है। तो यहाँ पे सैटरडे को लगती है फूड मार्केट एक्चुअली। तो फूड मार्केट में एक बड़ा स्पेशल स्टॉल है, इंडियन स्टॉल है, तो वहाँ पे साहिल को लेके जा रहा हूँ कुछ स्पेशल खाने के लिए। तो देखते हैं कैसा रहता है हमारा। हिमांशु ने प्रॉमिस तो किया है खाना अच्छा मिलेगा, तो देखते हैं कैसे होता है। यार देखो, मैं तो हर बार जाता हूँ तो खाता हूँ वहाँ पे। सैटरडे को मेरा प्लान रहता है नॉर्मली कुछ ना कुछ, अगर जैसे रेन हो रही है या कुछ हो रही है तो नहीं जा पाते, वरना मज़ा मतलब मैं खाता ही हूँ। और अगर खाना अच्छा नहीं हुआ, हिमांशु पूरा बिल पे करेगा, उसने ही बोला है ये मैंने बोला क्या? हाँ और क्या, ये तो नहीं बोला मैंने। कितनी सेक्सी वैन लग रही है यार ये, ये कलरफुल सी, स्मूदी शॉप सब जूसेस वगैरह के लिए। काफ़ी ज़्यादा। ये सब लोग और बैठ के खा रहे हैं यहाँ पे। ये बेकरी, यहाँ की बेकरीज काफ़ी अच्छी होती है यार। Chicken or medium with chocolate. ये और ये हमारा स्टॉल फाइनली। हेलो गाइस, कैसे हो आंटी? छोटा सा स्टॉल है, फूड मार्केट में लगता है हमेशा सैटरडे को, बट काफ़ी अच्छा टेस्टी खाना है। काफ़ी इंडियन फॉरेनर्स सब आके खाते हैं, तो समझ सकते हो आप कैसा टेस्ट होगा इनका। तो ये हमारी आंटी जी हैं जो नॉर्मली हमारे पराठे वगैरह सब बनाती हैं। ये उनके दामाद हैं उनकी वाइफ आज ऐसे नहीं है, पूछेंगे क्यों नहीं है। और हाँ, नॉर्मली तीनों होते हैं, तीनों अपना करते हैं सब कुछ मिला के। आंटी अभी लगी हुई है मेहनत करने में। ये देखो फॉलोअर्स वाले बड़ा पाव। मेरा नाम आदर्श है और मैं दिल्ली डबलिन में काम करता हूँ। इट इज़ अ फैमिली ओन्ड एंड फैमिली रन बिजनेस, और हम इसको लास्ट 2.5 ईयर से रन कर रहे हैं। टेम्पल बार मार्केट सैटरडेज को, दिस इज़ आवर फर्स्ट मार्केट जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, एंड बहुत अच्छी जर्नी रही है। हमारा एम टू स्टार्ट दिस वाज, हम लोग आयरलैंड में, डबलिन में हम लोग ऑथेंटिक स्ट्रीट इंडियन फूड लाना चाहते थे। एंड इसके पीछे बहुत लंबी स्टोरी है, बट आई टेल यू इन शॉर्ट, ताकि सब लोग को पता हो कि एक्चुअल स्टोरी क्या है डबलिन के पीछे। तो मैं और आंचल मेरी वाइफ, हम लोग साथ में 2018 में आए थे मास्टर्स करने अपनी बिग डेटा मैनेजमेंट में। उसके बाद हम लोग 2-3 साल अपनी जॉब्स में थे, आईटी जॉब्स में। प्लान फूड बिजनेस के बारे में बहुत पहले से था, अबाउट 7-8 ईयर्स ओल्ड प्लान है हमारा, बट वी डिडंट नो कैसे एग्जीक्यूट करना है इस प्लान को। तो उसके लिए हमने जॉब्स के साथ साथ पैरेलली हमने प्लानिंग शुरू करा, जिसमें हमने ये सोचा कि अगर हम इंडियन फूड लाएंगे तो क्या वैरायटी ऑफ फूड लाएंगे, क्या क्या चीज़ें मिसिंग हैं यहाँ पर डबलिन में। और यहाँ के फूड आउटलेट्स और फूड ब्रांड्स में जाकर, इंडियन फूड ब्रांड्स में जाकर खासकर हमने ये जज करा कि क्या चीज़ें मिसिंग हैं। तो उसमें एक वन ऑफ द बिगेस्ट थिंग वॉज पराठास। फ्रेश पराठास अवेलेबल नहीं होते हैं, जैसे कि हम दिल्ली में देखते हैं पराठे वाली गली में कि आपके ऑर्डर पे फ्रेश पराठास मिलते हैं आपको। तो फिर हमने प्लानिंग में सबसे पहला स्टेप ये था कि हम कैसे करेंगे इस चीज़ को। तो हमने सबसे पहली चीज़ जो हमारे दिमाग में स्ट्राइक करी वॉज मम्मा को बुलाना, क्योंकि मम्मा इंडिया में, बैक इन इंडिया ऑल्सो अपना बिजनेस रन कर रही थी, एंड वो एक की फैक्टर थी कि उससे बिज़नेस स्टार्ट होगा। तो हमने पहले उसकी सारी प्रोसेसिंग करी, जिसमें हम बिज़नेस एक्यूमेंट चाहिए होता है एक आपको गाइड करने के लिए अच्छे से, और हम दोनों अपने जॉब फील्ड में से थे, तो हमको बहुत ज़्यादा गाइडेंस की ज़रूरत थी। तो फिर उसके बाद हमने दिल्ली डबलिन स्टार्ट किया, एंड उसके बाद सबसे पहला आइटम जो हमने लॉन्च किया वॉज पराठास। और
हार्ड टू फाइंड स्ट्रीट फूड जो हमने इंडिया में खाया हुआ है, बहुत इजीली मिल जाता है इंडिया में, उसकी क्वालिटी, उसकी ऑथेंटिसिटी जितना हम क्लोज टू पॉसिबल रख सकते हैं वैसे हम कोशिश करते हैं। इसलिए इट्स अ वेरी स्मॉल स्केल बिजनेस और होमली है, एवरीथिंग इज़ हैंडमेड। इवन जो चटनीज़, आप छोटी से छोटी चटनी भी खाते हो किसी भी आइटम के साथ, वो भी सब हैंडमेड है। तो वो हम ऑथेंटिसिटी रखना चाहते हैं अपने ब्रांड में, और उसकी वजह से ही कस्टमर्स जो भी रिव्यू शेयर करते हैं उसके हिसाब से फिर हम आगे काम करते हैं। ये है स्पेशल मुंबई वड़ा पाव जो कि मिला है तड़के के साथ। यार देखने में बड़ा औसम लग रहा है। साहिल, अच्छा लग रहा है, लेट्स सी कैसा होता है। तो टेस्ट करते हैं, अभी ट्राई करते हैं कैसा है। साहिल ट्राई करेगा भाई, गिव अ ट्राई। है ना? काफ़ी, मैं मुंबई में खा के आया हूँ, काफ़ी ऑथेंटिक बना है, पाव भी अच्छा है, काफ़ी चटनी काफ़ी अच्छी है, लेकिन काफ़ी ऑथेंटिक है। लाइक ऑल आप कहते तो एकदम मुंबई जैसी फीलिंग आती है एकदम। प्रॉपर मतलब टेस्ट आ रहा है। हाँ, प्रॉपर टेस्ट आ रहा है। और स्पेशली ये ग्राउंडनट जो क्या कहते हैं, चटनी कहते हैं ना, काफ़ी अच्छी है। अगर इसे रेट कर लो आउट ऑफ 10 कितना? काफ़ी सिमिलर है एकदम। आई वुड से 8.5। तो अभी मेरे को मिल गया अपने कुछ इंडियन फ्रेंड्स यहाँ पे, तो ये लगे हुए टूटे पड़े हैं कुछ खाने पे। देखो अपने पराठे परूठे क्या क्या इन्होंने ऑर्डर किया हुआ है, अब जरा बताएंगे आप। हाँ, मैं वड़ा समोसा पाव लिया है मैंने। अच्छा। ये है नहीं उनके पास। ओके। मैंने कस्टमाइज बना के लिया है। अच्छा, खुद का। I am from Mumbai, so अच्छा, हाँ मुंबई में काफ़ी फेमस है ये समोसा पाव। तो so हाँ, सही समोसा है। पाव मैंने बना के लिया। और ये Being a neighbor, I'm from Pune. तो मैंने भी वड़ा पाव ऑर्डर किया है। अच्छा। And with some extra तड़का, तो मैंने एक्स्ट्रा मिर्ची भी ऑर्डर किया है क्या यहाँ बात पे। है, क्या बात है। And with मसाला चाय, I'm having it. हाँ, मसाला चाय। मसाला चाय Yes. की है बढ़िया, मैंने ट्राई Yeah. की है। मैं साउथ की हुई, so I have totally went to north. मैं पनीर पराठा ऑर्डर किया। क्या ऑर्डर किया? सॉरी, ये पनीर पराठा। तो कैसा लगा आपको पनीर पराठा? पनीर पराठा काफी अच्छा है। काफ़ी अच्छा। आउट ऑफ 10 अगर आपको रेट करना है तो क्या? 8। ओके मैंने अभी खाया नहीं है, लेकिन इसके बाद आई एम गोइंग टू जंप। ओके। Rate for your चलो आप एक मेरे सामने टेस्टिंग करके ट्राई करो, फिर बताओ। लाइव। लाइव। फिर एक चीज की चाय लेके एक्चुअली अच्छा है, बहुत अच्छा है। अच्छा है। I would rate 9. 9 आउट ऑफ 10। बहुत अच्छा है। दैट्स गुड, दैट्स और गुड। चलो आप भी वड़ा पहले पाव पराठा ही कर लो 7. ट्राई एक बार, And आपका for, कंफर्म हो जाएगा। पनीर पराठा। यू लाइक पराठास? Yeah, ओके। especially पनीर पराठा. Yes, it's good. I did 8.5. 8.5। Yeah. So that means it's good, like it's good enough Yes, to पनीर try. पराठा Yeah. is good. Okay, and talk about your vada pav as well. I'll rate 7. 7। Yeah, compared to this, it's यार आप more मुंबई से तो आपका तो मतलब एक लेवल सेट होगा कि हाँ इतना तो चाहिए कम से कम, मतलब वड़ा पाव में। एंड Okay. इनका भाई साहब का थोड़ा सा कस्टमाइज था समोसा पाव, तो पर फिर भी समोसे। प्रॉपर ऑथेंटिक समोसा है, उसमें जो स्टफिंग होता है हाँ, ना, हाँ। वेजिटेबल और पोटैटो का, वो Okay. प्रॉपर है। सो प्रॉपर है, so तो that's आपको good. अच्छा लग I रहा है। liked it, yes. तो आउट ऑफ 10 हाउ मच यू वांट रेट? I will give 10. 10। Oh, that's awesome यार, that's awesome. समोसा। For samosa, तो है। उनका चाट अच्छा है, मैंने चाट एक बार खाया था, पापड़ी चाट, हाँ, बहुत अच्छा है। इट्स नाइस, इट्स नाइस। मैंने भी ट्राई किया है, काफ़ी अच्छा है। चलो थैंक यू सो मच गाइस, एंजॉय और थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। आंटी बना रही है। आंटी आप क्या बना रही हो? मैं बना रही हूँ बच्चा पनीर पराठा। पनीर पराठा बन रहा है, पहले ये साहिल के लिए। हाँ जी। तो यहाँ पे स्टफिंग देख लो आप पराठे में कितनी तगड़ी जा रही है। ये गई पूरी स्टफिंग। अब आंटी इसको करेंगी रोल अच्छे से। मेरे हिसाब से 1 या 2 पराठे सफिशिएंट है। लड़कियों के लिए तो एक भी मेरे ख्याल से हैवी पड़ेगा काफ़ी है, और हम जैसों के लिए 2 में तो बस फुल हो जाएगा पूरा मामला। तो अच्छी खासी एक मतलब पराठा खा के दिल भर जाता है। हाँ, ये बात है। और आपको फिर डिफरेंट फ्लेवर ट्राई करना तो आप वो कर ही सकते हैं एनीवेज। और ये देसी घी, अच्छा है, ये देसी घी लगाती है आंटी पराठों पे, क्या बात है। तभी टेस्ट इतना बढ़िया आता है इनका। पराठे बिगड़ देसी घी के तो पराठे ही नहीं है ना, वो आजकल चल गया है डाइटिंग के चक्कर में। जो Oil अगर आप free। पराठे वाली गली में जाओ तो वहाँ पर ऐसे पराठे बनते हैं कि वो देसी घी में तले जाते हैं। हाँ। मतलब देसी घी के बिना पराठों का वो टेस्ट और वो वैल्यू नहीं है मेरे को लगता है।
अभी हमारा बॉक्स लगते हुए Yes. ये मक्खन, ये रायता और ये पिकल, आपका पराठा तैयार। क्या बात है, थैंक यू सो मच आंटी। थैंक यू। अब ये साहिल यहाँ पे पनीर के पराठे की गरारी लेते हुए। प्रॉपर ऐसा दिल्ली ढाबा स्टाइल वाली पनीर पराठा नहीं होती। ये तो 9 है भाई, सही में ना? ये 100% 9 है। टू गुड। मेरे को वड़ा पाव से ज़्यादा अच्छा पनीर पराठा लगा। मतलब आज का वड़ा पाव मुझे हल्का सा फीका लगा, बट पनीर का नो डाउट बहुत सही है यार। पनीर बहुत सॉफ्ट और फिलिंग एकदम भर के और एकदम स्पाइसी, जो हम मतलब इंडियंस को इतनी ज़्यादा ओवर भी नहीं है, पर स्पाइसी, फुल फ्लेवरफुल स्पाइसी भी है, प्रॉपर एकदम है प्रॉपर इसमें। होता ना सोलफुल फूड कहते हैं उसे। भाई सच में दिल्ली की याद आ गई। सही में यार, मतलब लग नहीं रहा कि हम डबलिन में खा रहे हैं। ये मतलब पूरे अपने आसपास अंग्रेज हैं और खाना ऐसा मिल जाए ना डबलिन में, आइलैंड में, तो भाई आत्मा तृप्त हो जाती है पूरी। सच में यार। टू गुड। गोभी पराठा, पनीर पराठा, यहाँ सब पराठे अच्छे हैं। आई थिंक एक ही पराठा बचा है, वो आलू, लेकिन वो नेक्स्ट टाइम ट्राई करेंगे क्योंकि अभी पेट काफ़ी भर चुका है। तो आउट ऑफ 10 हाउ मच यू रेट? आउट ऑफ 10 मैं रेट करूंगा इसे 9। 9। आई थिंक गोभी पराठा मतलब गोभी पनीर को टक्कर दे रहा है पूरा। टक्कर दे रहा है, लेकिन हाँ मैं थोड़ा बायस्ड हूँ पनीर की तरफ क्योंकि वो मेरा फेवरेट है। अच्छा, बट आई स्टिल गोभी चूज favorite पनीर, है। लेकिन गोभी भी बहुत अच्छा है, इक्वली। नाइस यार। तो साथ में रायता भी है, अचार भी है और मक्खन। तो तूने मक्खन ही लगाया यार। मैं पेट कम करने की कोशिश कर रहा हूँ तो मक्खन मिल रहा है। हेलो Hi there. हेलो। Hi. Oh, she is like deep into the tea. Yeah, it's really good. Is it? I like So it. what's your name, guys? Lenny. And Paola. okay, and which country are you from? Ireland and Ireland. Italy. Okay, that's nice. So do you guys like Indian food a lot? Yeah. Or you're trying first time like? No, we like Indian. Yeah, we eat it quite often. so Okay. it's- That's good. That's and what you having? You're just deeply into the samosa. How is it? It's very good. Is it good? Yeah, it's really, really good. Lenny. Wow. You have to try it. What do you like it about the most? It's nice and spicy. Yeah. It's a really good mixture, and I think it works very well with the mint Chutney. chutney. Oh, Yeah, okay. you need it. Yeah, that's cool. That's cool. And how much you wanna rate out of 10 for the samosa? A good 9. A good 9. Oh, that's a really good. If she's Yeah, giving it 9, is. that's really good. Like, It is good. It's quite good. Otherwise, I would have said 6. okay, that's good. That's an honest review, guys. Like, Yeah, I know. It's yeah. good. And what about your tea? Like, you are also I would give it a 7. It's 7. not very strong. Okay. And it's not very sweet. okay. But I think you'd enjoy a cup of it anyway. Okay, that's good. But if you like something more sweet, I think you'd add. You the love sugar. teas Yes. and Indian teas. The sugar Yes. is there. Oh, Yeah. that's good. That's good. नमस्कार बच्चा। तो आपका थोड़ा टाइम हम खराब करेंगे अभी क्योंकि जैसा भाई ने बताया कि आप ही यहाँ के मेन करता धरता है, आप ही जो है खाने में वो टेस्ट डालते हैं जो हम घर पे माँ के हाथ का खाते हैं। 50 साल का एक्सपीरियंस। ये हर माँ को एक्सपीरियंस होता है खाना टेस्टी बनाने का। हाँ जी। तो बस वही है। और आपकी जर्नी मतलब कैसे स्टार्ट हुई या कैसे आपने सोचा कि इस चीज़ में आ सकते हैं? आप पहले भी करते थे ये चीज़ या मतलब कैसे आपका जर्नी कैसा रहा आपकी सोची? पता नहीं, काम तो शुरू से किया, अपना ही किया। इंडिया में मेरा बिजनेस था फैंसी ड्रेसेस का, जैसे ये हायर पे मिलती है ड्रेसेस, स्कूल्स में कॉस्ट्यूम वगैरह जो है उसका बहुत लार्ज स्केल पे था। पूरे 20 साल हो गए थे मुझे करते हुए उसको, तो काफ़ी अच्छा था। फिर कोरोना में थोड़ा सा स्कूल्स बंद हो गए, सब थोड़ा सा हो गया, तो लगा कि कुछ और ट्राई करते हैं। तो फिर बच्चे बाहर थे, इन बच्चों का ऐसा था कि कुछ फूड का कुछ करना है, कुछ ऐसे रिलेटेड कुछ भी। फिर मुझे लगा ट्राई करते हैं एक बार, देखते हैं ऐसा। तो फिर यहाँ पे कुछ बन रहा था ऐसा, फिर मेरे आने का बना, तो तब से फिर ये सोचना शुरू हुआ कि हाँ चलो इसमें कुछ कर। फिर आपने इनको साथ देते हुए आपने फिर आगे बढ़े आप? हाँ बिल्कुल, काम तो करना ही था। वहाँ पे पूरा सेटअप था मेरा, तो यहाँ पे बहुत काम करने में बहुत दिक्कत नहीं, बट हाँ बिल्कुल न्यू काम था, मेरे लिए भी न्यू काम था, बच्चों के लिए भी न्यू काम था। बट हाँ बिजनेस में हम नए नहीं थे। मतलब business mind था, देखिए आपको उस तरीका था चलाने का, कैसे चलता है। हाँ बट इस इंडस्ट्री में मे भी आप नए होंगे, हाँ। बट वो है कि हर माँ कुक तो बढ़िया होती है, हाँ, तो इतना कुछ सही वो है। नई चीज़ भी नहीं है आपके हाँ लिए। बिल्कुल बिल्कुल, वही खाना पीना वही सब, तो बच्चे खाते पीते हैं शौक से, अच्छे से टेस्टी बनाओ बस।
तो बच्चों का कितना सपोर्ट है इस चीज़ में आपको? अरे motivate बाकी सब काम तो बच्चों का ही है, मैं तो सिर्फ बनाती हूँ। बेचारे मार्केटिंग कर रहे हैं, भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, वही कर। नहीं, वो तो देखो घर में वो टीम रह के तो काम हो गई है, जब तक टीम नहीं बनेगी तब तक बात नहीं बन पाएगी। हाँ, सब ने अपनी अपनी जगह संभाल रखी है। Hi, Hi, what's your name Giovanna. and which country are you from? I'm from Brazil. Brazil. So how you are here today? Like you are trying Indian samosa. Yes. And have you tried that before, or you are trying it first? No, time? I've never tried before. You never tried it? No. So you need to give a try, like, and tell my audience, like, how's the food here? Okay, sure. Very good. Very good. You like I it? really like it. Uh-huh. But is it spicy for you? A little bit because I'm not used to eat Spices? spicy food, but yeah, it's good. It's tolerable for you, like. Yeah, you can yeah, tolerate it. Okay, that's good. That's good. So how much you wanna rate out of 10 for this samosa? 10. 10. Really? You I like really it? like it. Oh, okay, that's good. That's good. कैसा लग रहा है आपको आइलैंड आगे? आइलैंड आके अच्छा, बच्चों के साथ तो अच्छा ही लगेगा। पेरेंट्स को होता है कि बस बच्चे पास में होने चाहिए, बाकी सब चलता है। एक इंडिया का जो वाइब है, इंडिया का कल्चर है, और यहाँ पे टोटली डिफरेंट है कि इतना ज़्यादा। ये फर्क तो पड़ता ही है, बट जैसे हम मार्केट में आ जाते हैं, आप जैसे बच्चे आ जाते हो सारे, तो बात कर लेते हैं, लगता है हाँ अपनापन सा मन लगा रहता है, अच्छे से लगा रहता है, और साल में एक बार चले ही जाते हैं इंडिया। वो तो है। आपने इतना मतलब जो है बच्चों को इतना सपोर्ट किया और इतना खुद भी मतलब मोटिवेट अपने आप को किया कि मैं बाहर निकल के ये चीज़ करूँ, उसके लिए काफ़ी शुक्रिया। क्योंकि आप शायद से यहाँ ना होते तो हमें ये खाना मिलता भी नहीं, क्योंकि नॉर्मली खाना हमें रेस्टोरेंट्स में मिल तो जाता है, बट वही होता है ना माँ के हाथ का, वो चीज़ मिसिंग रहती है, वो प्यार मिस रहता है, तो आपसे वो प्यार हमें मिल जाता है यहाँ पे। तो थैंक यू सो मच आंटी। थैंक यू बच्चा, थैंक यू। तो भाई अब हम करने वाले हैं भल्ला पापड़ी ट्राई। तो भल्ला पापड़ी मेरा तो बड़ा फेवरेट है यार, मतलब इंडिया में भी, यहाँ पे भी जब मौका मिल जाता है खा लेते हैं। देखते हैं कैसा है ये। ये है दही भल्ला, दिखने में तो काफी अच्छा लग रहा है हिमांशु, सच बताऊं तो। भाई सच में है भी, जो ठंडी ठंडी दही है ना, और जो चटपटी चटनियाँ हैं, और ऊपर ये सेब है, बड़ा सही कॉम्बिनेशन है यार। मस्ट ट्राई है। रिकमेंड फ्रॉम माय साइड, मस्ट ट्राई। 9.5 9.5 ओह ओके। इतनी सही बनी हुई है ना, बहुत सही है यार, बहुत सही है। ये तो भाई मत छोड़ना, आओ तो पराठों के साथ ये पक्का लपेटना। ओसम गाइस, हमने आज बहुत तगड़ा खा लिया, काफ़ी कुछ खाया भाई पिया। बहुत पेट भर गया। काफ़ी ज़्यादा खाया पिया। तो साहिल कैसा लगा फिर? अच्छा था, साइडली मेरे को लगता है मैं बैठ हार गया हूँ, अच्छा। क्योंकि जो हिमांशु बोली थी खाना तो अच्छा था, और लेकिन वो पनीर पराठा का मैं फ़ैन बन गया था। चलो सही है, अपनी जेब से पैसे नहीं जाएंगे होपफुली। तो बैठ अपन जीतते हुए। तो मेरी रिकमेंडेशन पसंद आई, मतलब तेरे को? सच में पसंद। आई थिंक एवरीवन शुड कम एंड ट्राई इट, दिल्ली टू डबलिन। मज़ा आ गया गाइस। तो अब अपना व्लॉग हम यहीं पे समाप्त करते हैं, थोड़ी सी अपनी शॉपिंग भी करनी है, तो आप लोग से मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच साहिल आज आने के लिए वीडियो में, और साथ में हमारा खाना ट्राई करने के लिए। थैंक यू गाइस, सी यू, बाय बाय।